गाइस, क्या आपने कभी सोचा है कि छींक रोकने से आपके शरीर पे कैसा असर पड़ सकता है? अगर नहीं सोचा तो मैं आपको बता दूं कि छींक रोकने से आँख के जो नसें होती हैं उसको बहुत तेज़ प्रभावित करता है, क्योंकि आँख से आपका जो नोज़ रहता है वो कनेक्टेड रहता है। और अगर आपने ज़्यादा बार छींक नहीं रोकी है तो सही है, अगर आपने ज़्यादा बार छींक रोक ली है तो आप अंधे भी हो सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि उससे आपके दिमाग पर भी बहुत गहरा असर पड़ता है। और अगर आप छींक रोकते हैं तो आपके दिमाग में खून के जो थक्के होते हैं वह जम सकते हैं, यानी कि ब्लड क्लॉटिंग। तो मैं आपको यही सलाह देता हूँ कि आप ज़्यादातर छींक ना रोकें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। गुड बाय।